तो देखो दोस्तों, ये हमने मिनी ड्रिल मशीन बनाई है मात्र 5 से 6 रुपये खर्च में। यदि आप लोगों को इसकी फुल मेकिंग वीडियो देखनी है, फुल डिटेल में इसको किस तरीके से बनाया, तो चैनल प्रोफाइल नीचे वीडियो का लिंक आ रहा होगा, वहाँ पर जाकर देख सकते हो ये वाली वीडियो। और इसका वैसे भी इसी यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखो कितनी शानदार तरीके से ये होल कर रही है। तो यदि इसकी फुल मेकिंग वीडियो देखनी है तो आप इस वीडियो को जाकर देख सकते हो। चैनल प्रोफाइल नीचे वीडियो का लिंक आ रहा होगा वहाँ से, और यदि कहीं और यूट्यूब चैनल पर जाकर देख